बैक की कैसी भी दिक्कत है, स्पॉन्डिलाइटिस है या लंबर स्पॉन्डिलाइटिस है, कैसे भी प्रकार की दिक्कत है, साइटिका है, स्टिफनेस है, उसके लिए एक्सरसाइज सबसे ज़्यादा बेहतरीन वाली है जी। अब ऐसे गर्दन करेंगे, जैसे को उठाएंगे, उठाइए, उठाओ, उठाइए और ऐसे, फिर नीचे नीचे कीजिए ऐसे, फिर ऊपर और ऊपर ऐसे, नीचे नीचे करो प्रॉपर ऐसे। ये कम से कम आपको 20 से 25 बार करनी है और करने के बाद में आपको 2 से 3 दिन में इतना आराम मिलेगा कि आप ये सोचोगे कि आपको प्रॉब्लम हुई नहीं थी कभी। बैक के लिए सबसे बड़ा रामबाण इलाज है ये।